तब द्वारकानाथ ने अजमल जी से कहा, जाओ भक्ता, मैं स्वयं तुम्हारे यहाँ जन्म लूंगा और पुत्र का वचन देता हूँ। यह सुनकर अजमल जी ने पूछा, प्रभु जब आप हमारे घर पधारेंगे तो मुझे कैसे झांत होगा? भगवान श्री कृष्ण ने मुस्कुराकर कहा, जा अजमल, तेरे घर पहले बलराम अवतारी वीरमदेव का जन्म होगा, फिर मैं स्वयं रामदेव के रूप में अवतरित होऊंगा। जब मैं तेरे आंगन में पधारूंगा तब कुंकू के पगलियां तेरे आंगन में मंद जाएंगे और तेरे घर की घड़ियां पानी से नहीं बल्कि दूध से भर जाएंगी। ये वरदान सुनकर अजमल जी द्वारकापुरी से लौटे और पोकरण पहुंचे। राजा ने अपनी रानी मीनादे को सब बातें सुनाई। दोनों प्रतिदिन प्रभु का भजन, ध्यान और सुमिरन करने लगे। संवत 1460 की बसंत पंचमी को माता मीनादे के गर्भ से बलराम अवतारी वीरमदेव जी प्रकट हुए और संवत 1461 भादवा सुदी दूज शनिवार के ब्रह्म मुहूर्त में स्वयं भगवान रामदेव बालक रूप में प्रकट होकर वीरमदेव के संग पालने में आ सोए। तभी पालने की चरखी अटक गई। वीरमदेव जी रो पड़े। माता मीनादे दौड़कर आईं और देखा कि पालने में एक नहीं बल्कि 2 बालक हैं। दोनों की सूरत एक समान